अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आपको बहुत आसान और 10 मिनट में तैयार होने वाले ब्रेड क्रम्स बनाना सिखाऊंगी घर में, बिना ओवन के और बिना चूल्हे के। माइक्रोवेव में हम इसको बनाएंगे। तो हमने इसके लिए ब्रेड लिया है। ब्रेड आप इसके लिए फ़्रेश इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जो ताज़ा ब्रेड है उससे अच्छे ब्रेड क्रम्स तैयार नहीं होते। तो अगर 2 से 3 दिन पुरानी ब्रेड है तो वो ज़्यादा अच्छे ब्रेड क्रम्स उससे तैयार होते हैं। तो आप उसको चॉपर में डालें और अच्छे तरीके से उसको आप बारीक कर लें इस तरह। तो ब्रेड जो है हमारी इस तरह से बारीक हो चुकी है। तो उसके बाद आप एक ओवन सेफ आप प्लेट लें और उसमें ये ब्रेड क्रम्स को डालें, पूरा उसको फैला लें। उसके बाद आप ने इसको माइक्रोवेव करना है 1 मिनट के लिए। एक मिनट के लिए माइक्रोवेव हो चुके हैं हमारे ब्रेड क्रम्स। तो उसके बाद आप चम्मच की मदद से इसको पूरा अच्छे तरीके से मिक्स करें। ये जो है थोड़ी थोड़ी आपको गीली महसूस होगी, तो आप इसको पूरा ऊपर नीचे अच्छे से मिक्स कर लें और उसके बाद वापस इसको फैला के मज़ीद 1 मिनट के लिए आप इसको माइक्रोवेव करें। अभी तो ऐसे ये गीली गीली महसूस हो रही है, तो बाद में ये ड्राई हो जाएगी इस तरह। इस तरह 1 मिनट हमने दोबारा इसको माइक्रोवेव किया है। तो अभी ये ऊपर ऊपर से ड्राई है, नीचे से थोड़ी थोड़ी ये गीली है। तो इसको हम 5 मिनट रखेंगे और उसके बाद आप चम्मच की मदद से इसको पूरा अच्छे तरीके से मिक्स करें। तो इस तरह से आपके जो ब्रेड क्रम्स है वो तैयार है। आप इनको इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आपको ज़्यादा फ़ाइन ब्रेड क्रम्स चाहिए तो आप इसको मज़ीद चॉपर में एक बार ऐड करें और उसको 2 से 3 मिनट के लिए चलाएं। तो जो है फ़ाइन ब्रेड क्रम्स आपके तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से मैं आपको फ़ाइन ब्रेड क्रम्स जो है तैयार करके दिखाती हूँ। सारा जब अच्छे तरीके से ड्राई हो जाए तो उसके बाद आप इसको इसमें शामिल करके 2 मिनट के लिए इसको चला लें। जब यानी आपको महसूस हो कि अच्छे तरीके से सारा जो ब्रेड है वो पिस चुकी है। देखिए माशाल्लाह, इस तरह से बहुत आसान और झटपट तैयार होने वाले घर में जो है हमारे ब्रेड क्रम्स तैयार है। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।